हेलो स्टूडेंट्स। आज हम हिंदी व्याकरण के पशु पक्षी एनिमल एंड वर्ड विषय से पढ़ेंगे। इन लोगों के आवाज़ों के बारे में पढ़ेंगे, कैसे कैसे ये लोग साउंड करते हैं वो जानेंगे। आइए शुरू करते हैं। तोता, टें टें। कौआ, कांव कांव। घोड़ा, हीन हीन। कैट यानी कि बिल्ली, मियाऊ मियाऊ। मेंढक, टर टर। गाय, बां बां। कुत्ता, भो भो। बकरी, मैं मैं। मुर्गा, कुकड़ुकू। चिड़िया, ची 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 ची। मोर, पीहू पीहू। कबूतर, गुटुरगू। तो बच्चों, अब आप लोगों को इन सभी एनिमल और बर्ड यानी कि पशु और पक्षी के आवाज़ों के बारे में पता चल गया होगा। अभी आप लोगों को इन लोगों के आवाज़ करके अभ्यास करना है। धन्यवाद।